नमस्कार मेरा सभी को। होप आप बहुत अच्छे होंगे क्योंकि सर्दियाँ आ चुकी है और हमें बहुत आलस आता है क्योंकि सर्दियों में ठंड लगती है और बिस्तर से निकलने में आलस आ जाता है और हम जो हमारा रूटीन है जिमिंग करना या फिर कुछ एक्सरसाइज करना या फिर योगा आसन्स करना वो हम नहीं कर पाते और वो हमारा मिस हो जाता है और फिर इतना लंबा गैप बढ़ता जाता है कि फिर जब हम करने की सोचते हैं गर्मी आने के बाद में तो हमारी बॉडी में वो लचीलापन ख़त्म हो जाता है। तो उस लचीलेपन को बरकरार रखने के लिए और आलस को दूर हटाने के लिए आप अपने बेड से थोड़ा-सा नीचे उतर के जो ये आसन कर लेंगे तो आपकी सर्दी भी चली जाएगी, आपका आलस भी चला जाएगा और आपकी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी भी रहेगी। बस कुछ 15 से 20 मिनट के ही आसन्स हैं, तो अच्छे से आप देखें, इस वीडियो को सेव करके रखें ताकि आप इन सबको ईज़िली परफ़ॉर्म कर सकें और अपनी बॉडी के अंदर एक फ्लेक्सिबिलिटी ला सकें लॉन्ग टर्म तक। ठीक है? तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, नॉर्मली आपको बैठना है पद्मासन में, एकदम बॉडी रिलैक्स। ब्रीद इन करना है। जब भी हम कुछ स्टार्ट करेंगे एक बार ब्रीद इन पे फोकस लेके आना है क्योंकि ये जो योगासन्स होते हैं वो हमारी इंटरनल एनर्जी को बढ़ाते हैं और इंटरनल एनर्जी कब बढ़ेगी जब आपका जो पूरा फोकस होगा वो आपकी बॉडी पे और आपकी सांसों पे रहेगा। सो ब्रीद इन करके बॉडी को एक बार डिटॉक्स करें, माइंड को डिटॉक्स करें, सारे थॉट्स को बाय बाय बोल दें और सारा फोकस ब्रीद इन पे लेके आ जाए। जैसे ही सारा फोकस ब्रीद इन पे आ रहा है अब हम करेंगे आसन चालू जिसमें कि आपका जो सारा ध्यान होगा उन आसन्स पे रहेगा, जहाँ पे स्ट्रेच हो रहा है वहाँ पे रहेगा, इन सब पे रहेगा। ठीक है, तो अब सबसे पहले पैरों को ओपन करना है, पैरों के पंजों को आपस में मिला लेना है। ठीक है, पैरों के पंजों को मिलाने के बाद में जैसे आप पंजे मिलाएंगे थोड़ा गैप रहना चाहिए आपके पंजों के बीच में और ये जो हिस्सा है अपर बॉडी का उसके बीच में गैप होना चाहिए। अच्छे से मिलाने के बाद में आपकी बैक स्ट्रेट रहेगी, चेस्ट अप रहेगा, चिन अप रहेगी और अच्छे से आपको पकड़ना है। नॉर्मल ब्रीद इन एंड ब्रीद आउट। एक लंबी गहरी सांस भरते हुए फिर छोड़ना है। इसी में हमें क्या करना है, आपके दोनों हाथों का सहारा लेते हुए इसी पोजीशन में पैरों को ऊपर उठाना है। अभी जैसे मैं आपको इसको साइड से करके दिखाती हूँ। बैक स्ट्रेट रहेगी, पैरों को ऊपर उठाएंगे, सारा जो आपका फोकस होगा वो रहेगा पैरों पे जॉइनिंग पे और आपकी जो बैक है वो स्ट्रेट रहेगी। थोड़ा बैलेंस नहीं बनेगा, इट्स ओके। बैक स्ट्रेट, होल्ड, देन धीरे धीरे आप हाथों को हटा भी सकते हैं और नीचे रख सकते हैं। होल्ड, इससे आपके थाइज में और जो लोअर बॉडी है उसमें थोड़ा स्ट्रेच आएगा। इसको हम ऊपर उठा के पीछे से थोड़ा हाथों का सहारा लेते हुए भी कर सकते हैं। सारा जो बैलेंसिंग होगा वो आपके हिप्स पे और हाथों पे रहेगा। बैक स्ट्रेट, चेस्ट अप, नॉर्मल ब्रीद इन एंड ब्रीद आउट। ओके, डाउन। अब इसको कितनी बार करना है, इसको आपको 3 से 4 बार आराम से इसको करना है। बढ़ते हैं दूसरे आसन की ओर। उसके लिए आपको क्या करना है, पश्चिमोत्तानासन करना है और क्योंकि जो आपके थोड़ी सी अकड़न है या फिर नहीं कर पा रहे हो तो आपको हल्का सा बेंड होना है, दोनों हाथों को आगे लेके जाना है, टोस टच करने हैं और आप जो अच्छे से बेंड हो पा रहे हैं तो दोनों जो आपके हाथों के फिंगर है उनको आपके पंजों के पीछे लेके जा सकते हैं या फिर एंकल पकड़ सकते हैं। इस तरीके से हमें करना है। जो बैक का प्रॉब्लम है तो एक बार आप डॉक्टर से परामर्श करें एंड देन आफ्टर इसको परफॉर्म करें। इस तरीके से करना है और पश्चिम उत्तानासन आपको करीबन 1-1 मिनट तक होल्ड करना है 3 से 4 बार एंड रिलैक्स। बढ़ते हैं तीसरे आसन की ओर। तीसरे आसन के लिए वज्रासन में आ जाएंगे। तीसरे आसन में वज्रासन में आएंगे। अब इसमें ट्विस्ट आपको क्या करना है, वज्रासन में आने के बाद में पैरों को बाहर की तरफ खोलना है जो वी शेप बनेगा। देन आपको धीरे धीरे नीचे की ओर जाना है। इसी में जब आपकी बॉडी काम हो जाए तो आपको जो आपका हिप वाला पोर्शन है वो उठाना है एंड होल्ड।
धीरे धीरे डाउन जाएंगे, इसी में डाउन जाना है आपको। अच्छे से स्ट्रेच करेंगे। अब दोनों हाथों को पास लाएंगे, हेड को नीचे करेंगे, धीरे धीरे हिप्स को ऊपर की ओर उठाएंगे। और जैसे जैसे उठाएंगे तो हमारा जो मोस्ट ऑफ भार है वो हमारे हेड पे आएगा। होल्ड, ब्रीद इन और ब्रीद आउट। देन धीरे धीरे डाउन आएंगे। इसको करीबन 3 से 4 बार आपको अच्छे से परफॉर्म करना है। अब हमें पैरों को पद्मासन में वापस लगा लेंगे। पद्मासन में लगाने के बाद में आपको क्या करना है, बटरफ्लाई। ये डाइजेशन के लिए बहुत सही है। और ये जो भी योगा आसन है आपको क्या करना है, खाली पेट करना है, यानी फ्रेश होने के बाद में 1 गिलास गुनगुना पानी पीने के बाद में ये सारे आसन आपको परफॉर्म करने हैं। तो ये आपको बहुत अच्छे बेनिफिट देने वाले हैं। ठीक है, तो अभी हम इसको स्टार्ट करेंगे। आपको पैरों को अच्छे से पास में लेके आना है और पैरों को अप एंड डाउन करना है। ये आपकी पैरों की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए बहुत बेस्ट आसन है। इससे आपकी थाइस की जो चर्बी है वो भी कम होती है। ओके, रिलैक्स। अब एक और आसन है, वो हमें लेट के करना है, तो उसके लिए लेट जाएं। लेटने के बाद में आपको क्या करना है, एक पैर को अच्छे से फोल्ड करना है और जो फोल्ड करेंगे उसके जो पंजा होगा या तलवा होगा वो आपके दूसरे पैर के थाइस पे आएगा। ध्यान रखना है, नीज पे नहीं लेके आना है, थाई पे लेके आना है। और देन आपको जो आपका लेफ्ट हैंड होगा उससे राइट लेग को दूसरी तरफ प्रेस करना है और आप ट्विस्ट होंगे पूरा दूसरी डायरेक्शन में। होल्ड, देन सेंटर। इस पैर को सामने की ओर खोलेंगे, जो लेफ्ट लेग था उसको राइट लेग पे लेके आएंगे, राइट लेग की थाइस पे अच्छी ग्रिप बनाएंगे, राइट हैंड से ट्विस्ट करेंगे। देन सेंटर एंड रिलैक्स। साइड से करवट लेके धीरे धीरे हम उठेंगे। तो यहाँ पे झटपट से हमने ख़त्म कर लिया हमारे सर्दियों में करने वाले आसन। इन आसन में ध्यान रखने की क्या ज़रूरत है, जैसे मैंने बहुत सारे आसन जो वन टाइम ही आपको बताए, इनको आपको 3 से 4 बार एटलीस्ट करना है विथ आपको 2 मिनट्स होल्ड के साथ में। और फिर जैसे जैसे आपका होल्ड अच्छा होता रहे तो आप 3 मिनट 4 मिनट तक का होल्ड भी कर सकते हो। तो इस तरीके से हमें ये आसन कंप्लीट करने हैं और हमें सर्दियों में भी नहीं रुकना है। सर्दियों में भी हम आसानी से ये आसन कर सकते हैं, इसलिए मैंने ये आपके लिए वीडियो बनाया है। तो जो ये आपको वीडियो पसंद आया, जो आपके लिए हेल्पफुल लगा हो तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। और आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें उन लोगों के लिए जो थोड़ा आलस दिखा देते हैं सर्दियों में, और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।